अगर आपको ड्राई कफ यानी सूखा खांसी हो गया है और खांसी अगर ठंडा पानी की या तो फिर ठंडा मतलब कोल्ड ड्रिंक ले रहे हैं उसके वजह से अगर बढ़ जा रहा है और अगर आप मीठा खा रहे हैं स्पेशली अगर मीठा चीज ले रहे हैं तो मीठा खाने के बाद से अगर आपकी खांसी बढ़ जा रही है और जो खांस रहे हैं काफी सूखा है और खांसने में आपको लग रहा है सीटी बजने की और व्हीजिंग साउंड आ रहा है, उस कंडीशन में अगर स्पोंजिया 30 की 4 बूंद 3 बार ले रहे हैं तो आपको जो ड्राई कफ है और व्हीजिंग साउंड हो रहा है धीरे धीरे आपका कफ लूज होगा और जो कफ जमा हुआ है धीरे धीरे करके बाहर निकल जाएगा और आपको बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा।